क्यों भाई, पेट्रोल पेट्रोल खत्म हो गया। पेड़ लगाऊं कि दे दूं? कहाँ है पेट्रोल? तो आ गए। हाँ मंदिर तक लगा दो बस। चलो। थोड़ा तो ताकत लगाओ। हो गया हो गया हो गया। पानी भरने दूर से आते हो क्या? हाँ वहाँ से यहाँ पे आते हैं ना, वहाँ पे बहुत तकलीफ है ना। अच्छा। हो गया। चलो भाई बाय। बहुत धन्यवाद। अरे कोई बात नहीं भाई।